अरे यार ये क्या चिंटू का बच्चा इतनी ठंडी में आइसक्रीम खा रहा है। अभी इसकी आइसक्रीम गिराती हूँ। ये ले गिरा दिया मैंने। और चिंकी हर बार मेरे साथ ऐसा ही करती है। आज मम्मी से कह के इसको पिटवाऊंगा। चलो बच्चे आने वाले हो गए, जल्दी से दुकान सजा लेता हूँ। अरे ये क्या यार, अंकल की कैंडी नीचे गिरी। चलो मैं जेब में मिल लेती हूँ। ये लो टकले अंकल, आपकी हाजमुला कैंडी। और अंकल मुझे 1 रुपए वाली आइसक्रीम भी तो। ये लो पैसा। अरे चलो जब तक मैं यहाँ पापड़ खा लेती हूँ। अरे ये लो चिंकी बेटा तुम्हारी आइसक्रीम। अरे वाह तो बहुत अच्छी है। दोस्तों इस फोटो के लिए लाइक सब्सक्राइब कर